हाय। तो आज डिस्कस करेंगे हिकअप्स यानी कि हिचकियों को रोकने का एकदम बहुत ही मैजिकल तरीका और बिल्कुल साइंटिफिक तरीका है जिसे कहते हैं हाइपर स्टिमुलेशन ऑफ फ्रेनिक नर्व। करना क्या है, गहरे लंबे सांस आपको लेना है। एक बार गहरा लंबा सांस लेंगे, फिर उसके ऊपर दोबारा सांस लेंगे और तीसरी बार फिर सांस लेंगे। 3 बार गहरे लंबे सांस लेने जिससे फ्रेनिक नर्व हाइपर स्टिमुलेट होती है, क्योंकि वही रिस्पॉन्सिबल है हिकअप्स के लिए। और उसके बाद ब्रेथ होल्ड करेंगे 10 से 15 सेकंड के लिए, फिर सांस छोड़ देंगे। कैसे होता है देखिए, 3 बार गहरे लंबे सांस आपको लेने हैं।